After discussing local variables, next thing is about global variables in C language. As we are discussing in C, there are two types of variables are available, local variables and global variables. As we are discussing, what is the definition of local variables? If any variable declared inside function or block known as local variable. Similarly, if any variable declared outside function body known as global variable, some file or program a.c, inside that we are declaring, after including header files has include something, that we are declaring some variable integer x equals to 10, similarly integer y something, next one void, void main, or any function, not only main functions, like that. Again, inside when we are declaring one more variable, something z. Inside block, declared any variable known as local variables, here z is a local variables, whereas x and y are global variables. How to identify local variables and global variables? अगर कोई भी variable functions के बाहर create किया, then consider करेंगे जो global variables. If any variable declared inside function known as local variables. Here we are interesting in discussing much about global variables. As we know, local variables are initialized by garbage. Similarly here, global variables are initialized by default value 0. इस केस में अगर x के रिस्पेक्ट मत करें, x में डायरेक्टली असाइन किया 10, इसलिए x का वैल्यू क्या स्टोर होगा 10. बट सपोज दैट किसी पर्टिकुलर केस में अगर वेरिएबल्स के लिए कोई वैल्यू प्रोवाइड नहीं किया, देन बाय डिफॉल्ट वैल्यू क्या असाइन होगा 0. अगर कैरेक्टर टाइप का वेरिएबल है, देन स्टोर होगा सम नल कैरेक्टर, इट इज आल्सो इक्विवेलेंट टू ASCII वैल्यू है 0, लाइक दैट. नेक्स्ट थिंग्स, व्हेन एवर मेमोरी स्पेस इज एलोकेटेड फॉर ग्लोबल वेरिएबल्स, एज वी आर डिस्कसिंग ड्यूरिंग local variables are created whenever execution control comes inside block. जैसे ही control block के अंदर enter होता है, perform क्या हुआ, allocation for local variables. Then what about global variables? As we know, this program initially available inside hard disk memory. किसी program के respect में बात कर रहे हैं, जब भी कोई program create करो, तो program initially किस space पर है, inside hard disk memory. Some program like a.c, same as after compilation we are getting a.exe files. Next, beginning of the execution, what happens? जब भी किसी भी programs को execute करते हैं, execution के respect में सबसे पहले perform क्या होता है, loading required machine code और required executable code from hard disk to RAM memory. तो सबसे पहले इस केस में loading किसके लिए हुआ, for a.exe file, beginning of the execution process, then only execution is possible for any program by the operating system or processor. Next one, जैसे किसी भी file का loading process complete हुआ, loading के just बाद immediately perform हुआ memory allocation for global variables. All global variables are created whenever executable instructions loaded from hard disk to RAM memory or after loading process or before calling main functions. Means किसी भी program के execution के respect में previous cases में देखा था execution main function से start होता है, लेकिन global variables के respect में बात करें, global variables का memory allocation just main से पहले perform, just before calling main function. Global variables are created whenever executable code will be loaded from hard disk to RAM or before calling main function. Means जैसे इस केस में a.exe फाइल की लोडिंग परफॉर्म हुआ, लोडिंग के जस्ट बाद परफॉर्म क्या हुआ, मेमोरी एलोकेशन फॉर ऑल ग्लोबल वेरिएबल्स. नेक्स्ट वन, मेमोरी एलोकेशन के जस्ट बाद ऑपरेटिंग सिस्टम कॉल करेगा फॉर मेन फंक्शंस. मींस इट इज क्रिएटेड जस्ट बिफोर मेन फंक्शन और बिगिनिंग ऑफ द एग्जीक्यूशन. सिंस लोडिंग प्रोसेस और लोडिंग इज अ वन टाइम एक्टिविटी, लोडिंग प्रोसेस कैसा है, ओनली वन टाइम एक्टिविटी. किसी भी प्रोग्राम्स को एग्जीक्यूट करने के रिस्पेक्ट में कोई भी फाइल ओनली वन टाइम लोड करना पॉसिबल होगा, इसलिए ग्लोबल वेरिएबल्स का एलोकेशन भी कितनी बार पॉसिबल होगा, ओनली वन टाइम. लोकल वेरिएबल्स को मोर देन वन टाइम एलोकेट करना पॉसिबल था, मोर देन वन टाइम डी एलोकेट करना पॉसिबल है. अगर एग्जीक्यूशन कंट्रोल किसी ब्लॉक में 10 टाइम एंटर हो रहा है, देन
एलोकेशन कितनी बार होगा 10 टाइम्स, डी एलोकेशन में कितनी बार होगा 10 टाइम फॉर लोकल वेरिएबल्स, लेकिन लोडिंग ओनली वन टाइम एक्टिविटी, इसलिए ग्लोबल वेरिएबल्स का एलोकेशन कितनी बार पॉसिबल ओनली वन टाइम। जैसे ही प्रोग्राम लोड होगा लोडिंग के जस्ट बाद परफॉर्म क्या होगा इस प्रोग्राम के रिस्पेक्ट में, एलोकेशन फॉर एक्स, एलोकेशन फॉर वेरिएबल वाई समथिंग। नेक्स्ट वन, एक्स इज इनिशियलाइज्ड बाय 10 एंड वाई इज इनिशियलाइज्ड बाय 0। इस केस में, प्रीवियस केस में, स्टैक के केसेस में एड्रेस कंटिन्यूअस फॉर्म में एलोकेट हो रहा था, इसलिए ऑब्जर्वेशन करना पॉसिबल, अगर एक्स का एड्रेस अवेलेबल देन वाई का एड्रेस ऑब्जर्व करना पॉसिबल। लेकिन ग्लोबल वेरिएबल्स के केसेस में हो सकता है मेमोरी एड्रेस कंटिन्यूअस फॉर्म में, वो हो सकता है डिसकंटिन्यूअस, मे बी 100 और 98, मे बी सम अदर एड्रेस, इट इज ऑल्सो पॉसिबल इन दैट केस। नेक्स्ट थिंग्स, एज वी आर डिस्कसिंग लोकल वेरिएबल्स आर क्रिएटेड इनसाइड स्टैक एरिया विच इज अ लॉजिकल पार्टीशन, लॉजिकल सेशन ऑफ डेटा सेगमेंट एज अ फोर्थ सेशन विच इज अ पार्ट ऑफ अगेन रेसिडेंस मेमोरी। सिमिलरली ग्लोबल वेरिएबल्स आर क्रिएटेड इनसाइड डेटा एरिया विच इज द फर्स्ट सेशन ऑफ रेसिडेंस मेमोरी, ग्लोबल वेरिएबल्स आर क्रिएटेड इनसाइड डेटा एरिया। This is the basic things about local and global variables. First point, any variable declared inside function, declared outside function body known as global variables. Next one, all global variables are created beginning of the execution of program or whenever machine code is loaded from hard disk to RAM memory. All global variables are initialized by 0. Next one, global variables will takes least priority over the local variables. Suppose that here we are declaring some variable, global variable as x, then inside main function again we are declaring, here we are declaring two variables like a x or y, y initialized by 20 something. Next one, inside main function again we are declaring some local variables y equals to 30 and one more variable as z equals to 40. Next one, we are displaying value of x, y, z, printf %d slash n value of x, value of y, value of z. इन दैट केस, जैसे इस केस में प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन परफॉर्म हुआ, सबसे पहले परफॉर्म क्या हुआ लोडिंग प्रोसेस, लोडिंग के जस्ट बाद फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले परफॉर्म क्या हुआ मेमोरी एलोकेशन फॉर ग्लोबल वेरिएबल एक्स एंड ग्लोबल वेरिएबल वाई। एज वी आर डिस्कसिंग ग्लोबल वेरिएबल्स आर क्रिएटेड इनसाइड डेटा सेगमेंट, दिस वन इज समथिंग स्टैक मेमोरी लाइक दैट एंड रिमेनिंग पार्ट्स वी आर कंसिडरिंग हियर डेटा एरिया, डेटा एरिया लाइक दैट। जैसे प्रोग्राम का एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो सबसे पहले परफॉर्म क्या होगा मेमोरी एलोकेशन फॉर ऑल ग्लोबल वेरिएबल्स, हियर वी आर डिक्लेयरिंग टू ग्लोबल वेरिएबल समथिंग एक्स एड्रेस मे बी 1000 एंड अदर वेरिएबल एस वाई एड्रेस मे बी समथिंग 2000 और एनी एड्रेस, देन इनिशियल वैल्यू ऑफ एक्स इज 10, इनिशियल वैल्यू ऑफ वाई इज 20। आफ्टर दैट इसके जस्ट बाद फर्स्ट स्टेटमेंट फर्स्ट केस में, नेक्स्ट सेकंड केस क्या रहेगा मेन फंक्शन का एग्जीक्यूशन स्टार्ट होने जस्ट बाद कंट्रोल कहाँ जाए इनसाइड बॉडी ऑफ मेन फंक्शन। जैसे ही एग्जीक्यूशन कंट्रोल मेन फंक्शन के एंटर हुआ अगेन मेमोरी एलोकेट करें फॉर लोकल वेरिएबल वाई एंड जेड। एज वी आर डिस्कसिंग लोकल वेरिएबल्स आर क्रिएटेड इनसाइड स्टैक एरिया, सब फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर एलोकेटिंग मेमोरी स्पेस फॉर वाई, आफ्टर दैट मेमोरी स्पेस फॉर जेड, इनिशियल वैल्यू ऑफ वाई एंड जेड इज गार्बेज। जैसे इस केस में इस स्टेटमेंट का एग्जीक्यूशन कंप्लीट होना वाई इज इनिशियलाइज्ड बाई 30। नेक्स्ट वन, जेड इज इनिशियलाइज्ड बाई इन फोर्थ केस कंट्रोल कहाँ सेंड होगा नेक्स्ट स्टेटमेंट पर, इसके अकॉर्डिंग जेड के केसेस में क्या आंसर आएगा करेस्पॉन्डिंग वैल्यू एज 40। Now z is initialized by 40. Next things, after that, next executable statement is printf. जैसे इस printf statement को chance provide हुआ इसके according message display कराएंगे corresponding value of x, y and z. Here we are declaring two variables in global scope, two variables in local scope. Out of them,
y is common for both blocks, means इस केस में y के केसेस में बात करें तो y local scope में भी available और global scope में भी available है. इन इस केस में क्या है, ambiguity problem, there is no such ambiguity because local variables will takes high priority over the global variables, or we can say global variables will takes least priority over the local variables. तो अगर आप local scope में या local block के अंदर किसी functions के अंदर अगर y को इस पर्टिकुलर केस में y एक्सेस करें तो y लोकल स्कोप में फाउंड हो रहा है, ग्लोबल स्कोप में फाउंड हो रहा है, लेकिन प्रायोरिटी किसको मिलेगा इस केस में, लोकल टू द ब्लॉक, बिकॉज ऑफ हाईएस्ट प्रायोरिटी टेकन बाय लोकल वेरिएबल्स. x के रिस्पेक्ट बात करें तो x का डेफिनेशन सबसे पहले मेन के अंदर सर्च हुआ, मेन फंक्शन में x कहीं क्रिएट नहीं हुआ, इसलिए सर्च का हुआ इन ग्लोबल स्कोप. ग्लोबल स्कोप के अकॉर्डिंग x का वैल्यू फाउंड हो रहा है करंटली एज 10. नेक्स्ट वन y का वैल्यू डिस्प्ले कर रहा है, y सबसे पहले कहाँ सर्च हुआ, विद इन अ ब्लॉक, और कोई भी वैल्यू ब्लॉक के अंदर फाउंड नहीं हुआ, देन कहाँ सर्च हुआ, आउटसाइड ब्लॉक, और वी कैन से ग्लोबल स्कोप, मीन्स विद इन अ ब्लॉक ऑलरेडी y का डेफिनेशन अवेलेबल हो रहा है. y का करंट वैल्यू क्या फाउंड हो रहा है इस केस में, 30. इसलिए y के प्लेस पर क्या रिप्लेस करेंगे, वैल्यू एज 30. नेक्स्ट वन z, जेड के प्लेसेस पर बात करें, जेड भी लोकल स्कोप में ऑलरेडी अवेलेबल है, इसलिए जेड के प्लेसेस पर भी क्या रिप्लेस होगा, वैल्यू है 40. देयरफॉर फाइनल प्रिंटेड वैल्यू बाई दिस प्रिंट एफ स्टेटमेंट इज 10, 30 एंड 40. इन सच केस हाउ टू एक्सेसिंग, इन सच केस हाउ टू एक्सेसिंग ग्लोबल वैल्यूज, मीन्स बाय डिफॉल्ट केस में इस केस में एक्सेस क्या हुआ है, लोकल वेरिएबल्स नॉट अ ग्लोबल. अगर लोकल और ग्लोबल दोनों ही वेरिएबल के एग्जैक्टली सेम नेम है, देन हाईएस्ट प्रायोरिटी बाय डिफॉल्ट लोकल वेरिएबल्स के थ्रू प्रोवाइड हुआ है. बट इन दैट केस इफ यू वांट टू एक्सेसिंग वैल्यू ऑफ ग्लोबल वेरिएबल, देन यू कैन एक्सेस विद द हेल्प ऑफ स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर विच इज रिप्रेजेंटेड बाई कॉलन साइन, डबल कॉलन, मीन्स ग्लोबल वेरिएबल के जस्ट पहले आप राइट क्या करोगे, अप्लाइंग यूनरी ऑपरेटर एज स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर. जनरली स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर यूज टू एक्सेसिंग ग्लोबल डिक्लेरेशंस इनसाइड लोकल स्कोप इन केस ऑफ एम्बिगिटी प्रॉब्लम्स और इन एम्बिगियस केस. एम्बिगिटी केसेस में अगर आपको ग्लोबल वेरिएबल लोकल स्कोप में एक्सेस करना है, स्पेशली यूज क्या करेंगे, स्कोप रिजोल्यूशन ऑपरेटर. देन जब नेक्स्ट प्रिंट एफ एग्जीक्यूट होगा तो इसके अकॉर्डिंग y का वैल्यू कौन सा एक्सेस होगा, लोकल स्कोप और ग्लोबल स्कोप, फ्रॉम ग्लोबल स्कोप, और ग्लोबल स्कोप में y का वैल्यू 20 फाउंड हो रहा है, इसलिए नेक्स्ट प्रिंट एफ के थ्रू प्रिंट क्या वैल्यू है 20. दिस इज ऑल अबाउट ग्लोबल वेरिएबल्स इन सी लैंग्वेज.